हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जसविंदर सिंह और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बाइक की सर्विस आसान तरीके से घर पर कैसे की जाए। सो फ्रेंड्स, बाइक की सर्विस करने से पहले इंजन का जो मेन पार्ट है, इसके नीचे की साइड एक 17 नंबर का ये बोल्ट दिया गया हुआ है। ये फ्रेंड्स, ये बोल्ट दिया गया है 17 नंबर का। हम इसे खोलेंगे और इसके नीचे से सारा ऑयल निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, ऑयल निकालना है, उसके लिए हम एक डिब्बा लेंगे, प्लास्टिक या लोहे का कोई भी डिब्बा जो 2 लीटर का डिब्बा हो। इसमें 1 लीटर ऑयल निकलेगा, तो डिब्बा थोड़ा बड़ा हो, 1 लीटर से ज़्यादा हो। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम बोल्ट को खोलते हैं। तो मेरे पास कोई डिब्बा नहीं था, मैंने एक पराती का इस्तेमाल कर रहा हूँ। एक परात है लोहे की। तो फ्रेंड्स, ये वाला जो बोल्ट है हमारे पास, इसे हम इस तरीके से आसानी से खुल गया है। ध्यान रखें कि बोल्ट है जो हाथ में ही रखना है, नीचे पराती में ना गिरे। इस तरीके से फ्रेंड्स, ये सारा ऑयल इसका बाहर आ रहा है। टेढ़ा करें, जो इसमें ऑयल है साइडों में रह गया है वो बिल्कुल निकल जाएगा। उसके बाद इसका जो नीचे का हमने 17 नंबर का नट खोला है, उसे हम कस देंगे। इसे चाबी से अच्छे से टाइट कर लें, ज़्यादा जोर भी नहीं लगाना। सो फ्रेंड्स, ऑयल निकालने के बाद हम इसका एयर फिल्टर साफ करेंगे। एयर फिल्टर साफ करने से पहले हम इसका ये पैनल है, इसे खोलेंगे। यहाँ 10 नंबर का बोल्ट दिया गया हुआ है। इसे खोलेंगे। ये बोल्ट खोलने के बाद इसे हम हल्का सा प्रेस करेंगे बाहर की साइड, और इस जगह ये एरो दिया गया हुआ है, एक जगह इन और आउट, हम इसे आउट की साइड करेंगे। इसे बैक साइड इस तरीके से आउट लिखा हुआ है इधर। पैनल को संभाल कर रखें, बहुत ही नाजुक है ये। पैनल खोलने के बाद फ्रेंड्स, ये हमारे पास एयर फिल्टर बॉक्स है, इसमें 5 बोल्ट दिए गए हुए हैं। ये इन्हें ओपन करना है, पेचकस की सहायता से आप इन्हें खोल लें, ओपन कर लें। इस बॉक्स का कवर हमने खोल दिया है। और ये एयर फिल्टर है, इसे इस जगह से पकड़कर हम इसे इस तरीके से बाहर खींच लेंगे। ये दोनों चीजें अलग हो जाएंगी। उसके बाद ये आसानी से ही साफ हो जाता है। इसे इस तरीके से हम झाड़ के नीचे इसी तरीके से साफ कर सकते हैं। बाकी हम हर सर्विस पे इसे साफ करेंगे तो इसमें गंदगी बहुत कम मिलेगी, कम गंदगी आती है इसमें। आप इसे इस तरीके से कपड़े से साफ कर लें। ये जो बॉक्स है, इसमें काफी डस्ट जमी हुई है, गंदगी जमी हुई है, तो इसे आप केरोसिन से या पेट्रोल से किसी भी इसे अच्छी तरीके से इसे साफ कर लें। पहले आप सूखे कपड़े से साफ करें, उसके बाद आप इसे पेट्रोल से साफ कर लें। ये जो डस्ट है, ये इंजन को काफी नुकसान पहुंचा सकती है। इस तरीके से ब्रश से साफ करेंगे। आप टीथ ब्रश भी ले सकते हैं। एक चीज का जो ध्यान रखने वाली बात है, जो ये हॉर्स पाइप होल दिया गया हुआ है, जो इसमें हमें जिस भी तेल से हम साफ कर रहे हैं, केरोसिन से या पेट्रोल से, इसे साफ नहीं करना, इसे सिर्फ कपड़े से ही साफ करना है। इसके अंदर तेल नहीं जाना चाहिए। एक बात का और ध्यान रखना है कि एयर फिल्टर लगाने से पहले कि हमने जो इसे पेट्रोल से साफ किया है, इसे कपड़े से अच्छे तरीके से साफ कर लें। ये बिल्कुल इसे सुखा लें, ड्राई कर लें, कि जिससे
ये जो हमारे पास एयर फिल्टर है ये खराब हो जाएगा अगर इसमें सीलन रही तो, गीलापन रहा तो ये बात का बिल्कुल ध्यान रखना है। अच्छे से इसे साफ कर लें, उसके बाद ही एयर फिल्टर लगाएं। तो इसका हम फिल्टर लगाएंगे, पहले जिस साइड होल है उस साइड से बैठाएंगे। आप इसे हाथ से ना बैठाएं, कोई पेचकस की सहायता से बैठाएं। ये जो पत्तियां हैं इसकी, इनसे हाथ भी कट सकता है। इस तरीके से आप हल्का सा पुश करें, ये बैठ जाएगा बिल्कुल। बैठने के बाद इसे चेक कर लें कि ये आसानी से ये रोल हो रहा है, घूम रहा है, तो बिल्कुल बढ़िया तरीके से फिट हो गया है। उसके बाद हम इसके बॉक्स को फिट कर देंगे। इस तरीके से हमने बॉक्स को कंप्लीट कर लिया है। पैनल को जिस तरीके से हटाया था उसी तरीके से लगाना है। इसे इनकी साइड करना है, अंदर की साइड, और इसे हल्का सा पुश करें और ये 10 नंबर का बोल्ट है, इसे लगा दें। सत्रह नंबर का नट कसने के बाद हम इसका है ये जो ऑयल गेज है इसे ओपन करेंगे, खोलेंगे इसे। लास्ट से मैंने इसका ऑयल गेज खोल दिया है। इसके ऊपर हल्की सी डस्ट जमी हुई है, इसे आप साफ कर लें आसानी से, जो ऑयल के इंजन के अंदर डस्ट ना जाए। उसके बाद हम ऑयल डालेंगे, इंजन ऑयल। आप इंजन की लाइफ बढ़ाने के लिए कैस्ट्रॉल एक्टिव ऑयल ही यूज करें। कोई लोकल अगर आप ऑयल काम में लेते हैं तो इंजन की लाइफ कम हो जाती है। आप ऑयल डालने के बाद गेज को इस तरीके रख के इसे चेक कर लें। ये बिल्कुल पूरा ऑयल है, यहाँ तक 1 लीटर ऑयल है। तो इसे आप इस तरीके से वापस कर दें। उसके बाद फ्रेंड्स आपको चैन को साफ करना है, वो मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से साफ करना है। तो फ्रेंड्स इसका चैन कवर ओपन कर लें, हमने पहले से ही कर रखा है इसका चैन कवर ओपन। ये 2 10 नंबर के बोल्ट दिए गए हैं और 10 नंबर की टी से या चाबी से ये बोल्ट ओपन कर लें इस तरीके से खोलकर। चैन कवर हटाने के बाद चैन को पेट्रोल से साफ जब कर रहे हैं इस तरीके से साफ करें, हल्का हल्का पहिया घुमाएं साथ में। चैन साफ करते समय लॉक का ध्यान रखना है, इसमें ये लॉक दिया गया है, इसे ये साफ करके इसे चेक कर लें कि बढ़िया तरीके से लगा हुआ है। अगर ये चैन लॉक खराब होता है या हल्का सा भी लूज हो तो ये बैक साइड इसमें पहिए में फंस जाता है, चैन कवर को भी मोड़ देता है और चैन इस पॉकेट में ही फंस सकती है, जिससे इंजन का मेन पार्ट है वो भी टूट सकता है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। लॉक साफ करते समय अलग ही पता लग जाता है लूज है, वैसे लॉक लूज होता नहीं है, आप फिर भी बाकी ध्यान रखें।
तो ऐसा बड़ा इशू है नहीं। चैन को कपड़े से साफ कर लें। चैन बिल्कुल साफ हो चुकी है। अब हम इसमें ग्रीस लगाते हैं। आपके पास ग्रीस ना हो, ऑयल हो तो आप ऑयल भी लगा सकते हैं। बाकी जो ज़्यादा बेस्ट है वो ग्रीस ही है। चैन की लॉन्ग लाइफ के लिए चैन चटेगी, अब ग्रीस ही ज़्यादा यूज करें। सो फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब करें। मेरी नई वीडियो पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।